एवरीवन, दिस इज मनिका एंड वेलकम टू माय चैनल। आज मैं अनबॉक्सिंग करने वाली हूँ वेरी अफोर्डेबल येट लग्जरियस ब्यूटी सब्सक्रिप्शन बॉक्स की, और वो बॉक्स है वैनिटी कास्ट, जिनका नवंबर मंथ का एडिशन है। आई नो इट्स अ बिट लेट, बट फर्स्ट तो सभी आ सकते हैं, बट लास्ट कोई होता है, तो इसीलिए आई थॉट कि मुझे ये आप लोगों के साथ अभी भी जरूर शेयर करना चाहिए। अभी भी टाइम नहीं निकला है। यही सब्सक्रिप्शन बॉक्स की खासियत भी है, बिकॉज लाइक मैनी सब्सक्रिप्शन बॉक्सेस, उसका एक पर्टिकुलर टाइम होता है किसी भी मंथ का बॉक्स सब्सक्राइब करने के लिए, बट इस बॉक्स के साथ ऐसा कुछ भी नहीं है, बिकॉज ये बॉक्स मैंने लास्ट वीक ऑर्डर किया था और ये बॉक्स मुझे विद इन अ वीक मिल गया है। और इस बॉक्स में एक और खास बात थी जिसके लिए मैंने इस मंथ का बॉक्स मंगवाया है, बिकॉज इस मंथ में इसके साथ चल रहा था एक के साथ एक फ्री ऑफर। तो इसमें से मैं एक बॉक्स ओपन कर चुकी हूँ आउट ऑफ क्यूरियोसिटी। दूसरा बॉक्स अभी भी एज इट इज सील्ड है, जो कि मैं आप लोगों के सामने ही ओपन करूंगी। तो ये बॉक्स ऐसा है, लाइक आपने लव एट फर्स्ट साइट वाली बात सुनी है ना, तो इस बॉक्स के साथ आपको वही होने वाला है, बिकॉज इसका बॉक्स इतना ज्यादा क्लासी है। मैंने किसी भी सब्सक्रिप्शन बॉक्स का बॉक्स इतना ज्यादा क्लासी नहीं देखा है। तो जस्ट लुक एट दिस, इसका बॉक्स ही इतना ज्यादा क्लासी है कि इसे ओपन करने का दिल ही नहीं कर रहा है। तो चलिए सबसे पहले इस मंथ का बॉक्स, जो मेन बॉक्स है, वो ओपन करते हैं और देखते हैं कि इसमें हमें क्या क्या मिला है। तो चलिए इसे ओपन करते हैं और देखते हैं कि हमें इसमें क्या क्या मिला है। तो जस्ट लुक एट इट, मींस ये कितना प्रिटी एंड क्लासी लग रहा है अंदर से भी। और इनकी पैकेजिंग देखिए कितनी ज्यादा अच्छी है। इन्होंने सारी आइटम्स को इस सेटेड बैग में पैक करके दिया है, और इसमें हमें ये एक फ्री गिफ्ट भी मिला है। ये है हेयर एक्सटेंशंस और हाइलाइट्स, और ये काफी अच्छी क्वालिटी की लग रही है। ये गोल्डन ब्राउन शेड की है। इसमें साथ में 3 कार्ड्स दे रखे हैं। इस वाले कार्ड में इन्होंने इस बॉक्स में जो जो प्रोडक्ट्स है उसके बारे में बताया है, तो उसकी इंफॉर्मेशन दे रखी है। साथ में ये 2 वाउचर्स हैं। तो चलिए इस बैग को ओपन करते हैं और देखते हैं कि हमें क्या क्या प्रोडक्ट्स मिले हैं इसमें। तो जो फर्स्ट आइटम हमें इसमें मिली है वो है गार्नियर एलो एंड विटामिन ई फेस क्रीम ऑफ 30 ml, एंड इसके फुल साइज प्रोडक्ट का प्राइस है फुल साइज प्रोडक्ट का प्राइस है 550 फॉर 50 ग्राम्स। तो ये सारे प्रोडक्ट्स लग्जरी ब्रांड्स के हैं, कोई भी प्रोडक्ट फुल साइज प्रोडक्ट नहीं है, बट स्टिल सभी की क्वांटिटी मोर देन सफिशिएंट है, हमारे लिए मोर देन सफिशिएंट है एक्चुअली। तो जो नेक्स्ट प्रोडक्ट हमें इसमें मिला है वो है ब्लाइसेंट। आई होप कि मैं सही से इस ब्रांड का नाम प्रोनाउंस कर रही हूँ। तो ये है लिप स्क्रब फ्रॉम द ब्रांड ब्लाइसेंट, एंड इस स्क्रब के फुल साइज प्रोडक्ट का प्राइस है 200, और सॉरी ये फुल साइज प्रोडक्ट है। ये 12 ग्राम का लिप स्क्रब है और ये फुल साइज प्रोडक्ट है। तो ये सिंगल आइटम जो है वो फुल साइज की है। जो नेक्स्ट आइटम हमें इसमें मिली है वो है मॉम्स थेरेपी कॉफी बॉडी स्क्रब और 50 ग्राम्स, एंड इसके फुल साइज प्रोडक्ट का प्राइस है 350 फॉर 100 ग्राम्स। जो नेक्स्ट आइटम हमें इसमें मिली है वो है वोट्रे वाइट एसेंस एडवांस ब्राइटनिंग स्क्रब है ये भी, एंड इसके फुल साइज प्रोडक्ट का प्राइस है 850 फॉर 100 ग्राम्स, एंड ये है हमें मिली 30 ग्राम्स की। तो क्वांटिटी तो काफी ज्यादा अच्छी है सभी प्रोडक्ट्स की। नेक्स्ट हमें मिला है मैकेफिन सनस्क्रीन ऑफ 50 ml, एंड इसके फुल साइज प्रोडक्ट का प्राइस है 529 फॉर 150 ml। तो ये था हमारा फर्स्ट बॉक्स।
तो चलिए अभी अनबॉक्सिंग करते हैं हमारे सेकंड बॉक्स की, जो हमें इसके साथ फ्री मिला है। एंड इसमें होगा बल्गरी ब्रांड के प्रोडक्ट, और बल्गरी एक लग्जरी ब्यूटी ब्रांड है। तो चलिए अब इसे जल्दी से ओपन करते हैं और देखते हैं कि हमें इस बॉक्स में क्या मिला है। Means just look at this box, so classy and elegant। ये भी हमारे पहले बॉक्स के जैसे ही इतना ब्यूटीफुल लग रहा है। तो चलिए जल्दी से इस बॉक्स को ओपन करते हैं और देखते हैं कि इसमें हमें क्या क्या प्रोडक्ट्स मिले हैं। तो ये बॉक्स अंदर से ऐसे है, इसमें ये कार्ड दे रखा है जो है इन्फो कार्ड, जिसमें इस बॉक्स में जो जो प्रोडक्ट्स हैं उनके बारे में बताया गया है। तो ये काफी ज्यादा लग्जरी ब्रांड है, इसके प्रोडक्ट्स काफी ज्यादा कॉस्टली हैं। इसमें हमें टोटल 3 प्रोडक्ट्स दिए हैं इन्होंने। तो इसमें ये सेम ब्लैक कलर का सैटिन बैग दे रखा है। तो चलिए इसे ओपन करते हैं और देखते हैं कि हमें इसमें क्या क्या मिला है। Wow, that's so classy and elegant, mean seriously। तो ये 3 प्रोडक्ट्स इसमें दे रखे हैं। तो चलिए इसे ओपन करते हैं 1 बाय 1 और देखते हैं कि इसमें हमें क्या क्या मिला है। ओके, जो फर्स्ट प्रोडक्ट है वो है परफ्यूम स्प्रे। ओके, ये 2 स्प्रे हैं। Oh my God, just look at it, it's so cute and its fragrance is also good, but very strong fragrance it has actually। तो अगर हम इसे यूज ना भी करें तो हम इसे डेकोरेशन के लिए भी यूज कर सकते हैं। It's so cute। एंड ये चुटकू सा सैंपल साइज परफ्यूम स्प्रे दिया है इसमें। नेक्स्ट इसमें दिया है हमें बॉडी लोशन ऑफ 40 ml। वाओ, मीन सीरियसली पैकेजिंग तो सीरियसली में नंबर 1 है इसकी। तो ये बॉडी लोशन है एंड फ्रेग्रेंस इज जस्ट ऑसम। नेक्स्ट जो इसमें दिया है अगेन अ बॉडी लोशन, बट इसमें इन्होंने मेंशन कर रखा है जो नेक्स्ट प्रोडक्ट होना चाहिए था वो होना चाहिए था बाथ एंड शावर जेल, बट आई थिंक कि बाय मिस्टेक इन्होंने अगेन अ बॉडी लोशन ही इसमें दे दिया है। और जस्ट लेट मी चेक कि मैंने गलत तो नहीं पढ़ लिया कहीं। नहीं, तो ये अगेन अ बॉडी लोशन ही इन्होंने दे दिया है बाथ एंड शावर जेल की जगह, बट दैट्स ओके। इसकी फ्रेग्रेंस इतनी ज्यादा अच्छी है कि दोनों ही काम आ जाएंगे। तो ये था मेरा वैनिटी कास्ट बॉक्स। आई होप कि आपको ये पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को ये पसंद आया है तो मैं इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी और इसकी कंप्लीट डिटेल भी दे दूंगी, लाइक इसके प्लान्स के बारे में। तो अगर आपको ये पसंद आए तो आप इस लिंक पे जाके इसे परचेज कर सकते हैं। तो मैंने इसका 3 मंथ का प्लान लिया है, जो मुझे मिला है 2399 का। 1 मंथ का प्लान है 999 का। तो आप अपने अकॉर्डिंग 1 मंथ, 3 मंथ, हाफ ईयरली, ईयरली कोई भी प्लान ले सकते हैं जो आपको अफोर्डेबल लगे और जो आपको सही लगे। तो आप कोई भी प्लान ले सकते हैं। तो दैट्स इट। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया है तो गिव दिस वीडियो अ बिग थम्स अप। एंड आपको पता है, अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हिट दैट सब्सक्राइब बटन। एंड लास्ट में लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। बाय बाय।